सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक इंडियन मिसाइल के बारे में जो कि मिस फायर होके इंडिया से पाकिस्तान के एयर स्पेस के अंदर एंटर कर गया था। तो 9 मार्च की बात है, इंडिया के एक रेगुलर बेसिस पे टेस्ट चल रहे थे, मिसाइल्स के टेस्टिंग की जा रही थी। तो वो जो मिसाइल प्रोजेक्टाइल है वो एंटर कर गया था पाकिस्तान की टेरिटरी के अंदर कुछ टेक्निकल ग्लिच की वजह से। तो इसके अगेंस्ट पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया। उसके बाद कई 2-4 दिन बाद इंडियन गवर्नमेंट ने ऑफिशियली कहा कि हाँ, कुछ टेक्निकल ग्लिच की वजह से हमारा जो मिसाइल था वो रेगुलर बेसिस पे टेस्ट कर रहे थे और वो गलती से उसका प्रोजेक्टाइल का जो एंगल था वो टेढ़ा हुआ और वो पाकिस्तान के अंदर एंटर कर गए। पाकिस्तान ने यह दावा किया था कि वो पाकिस्तान की 228 किलोमीटर टेरिटरी के अंदर आ चुका था और वो जो मिसाइल था वो 40,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ रहा था। यहाँ पर बताया गया है कि वो एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल था जो कि साउंड की स्पीड से भी 3 गुना तेज स्पीड से, और मोस्ट प्रोबेबली बताया जा रहा है बहुत सारे सर्वेस के मुताबिक कि ये ब्रह्मोस मिसाइल था। ब्रह्मोस मिसाइल की एक रेगुलर टेस्टिंग चल रही थी जिसमें पाकिस्तान के ही रिपोर्ट में बताया गया है कि हरियाणा के सिरसा से वहां पर ये छोड़ा गया था और जो कि मिसफायर होकर पाकिस्तान के अंदर गिरा है। लेकिन बहुत बड़ी बात तो ये है कि कई सारे इसमें कंफ्यूजन क्रिएट हो रहे हैं क्योंकि हरियाणा के सिरसा के अंदर कोई भी ऐसा ब्रह्मोस मिसाइल का टेस्टिंग सेंटर नहीं है, ना वहां पर कोई ऐसी फैक्ट्री जहां पर ब्रह्मोस मिसाइल बनाई जाती हो। तो ये एक बहुत बड़ा सस्पेंस बन चुका है कि क्या होने वाला है। तो यहाँ पर हुआ क्या था, बहुत सारे अब पाकिस्तान इंडिया से सवाल पूछ रहा है कि आप लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं, आपका टेक्निकल ग्लिच कैसे हो सकता है। पाकिस्तान के गवर्नमेंट हाई ऑफिशियल्स ने इसके बारे में इंडिया को बताया कि ऐसा ऐसा हुआ था। यहाँ पर हमारे यहाँ पर पाकिस्तान के मियाँ चानू की एक जगह है, वहाँ पर जाके उसकी के पास ये मिसाइल जाके फायर की गई। लेकिन इस मिसाइल के अंदर कोई भी एक्सप्लोजिव नहीं रखा हुआ था, कोई भी वॉरहेड नहीं रखा हुआ था। इसका मतलब जो मिसाइल होती है उसमें भी अलग अलग पार्ट्स होते हैं। जो पूरी मिसाइल होती है वो सिर्फ एक एक्सप्लोजिव जो बम होता है उसको ले जाने के लिए वहाँ तक होती है। तो मिसाइल भरती उसके अंदर कोई भी बम नहीं रखा था, ना कोई न्यूक्लियर रखा था, ना कोई आरडीएक्स, ना कोई भी एक्सप्लोजिव, कुछ नहीं रखा था। वो सिर्फ एक मिसाइल थी। इसीलिए वहां पर जब वो पाकिस्तान के अंदर फायर होके गिरी तो वहां पर कोई भी बॉम्ब का ब्लास्ट का आवाज नहीं सुनाई दी। बस एक छोटा सा धमाका हुआ था जिसकी वजह से आसपास के जो व्हीकल्स थे या लोग थे वो थोड़ा डर गए थे और व्हीकल के थोड़े बहुत कांच टूट गए। तो उससे ज्यादा किसी की भी जान नहीं गई है। वो सिर्फ एक खाली मैदान पे गिरी थी वो मिसाइल। इसकी वजह से किसी भी ह्यूमन लॉस नहीं हुआ है, वहां पर किसी भी की जान नहीं गई है। यहाँ पर क्या हुआ था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जैसे ही बताया कि हाँ हमारी ये टेक्निकल ग्लिच थी, उसके बाद हाई लेवल कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बैठाई गई है कि आखिर ये पूरा प्रॉब्लम कैसे क्रिएट हुआ कि एक मिसाइल जो रेगुलर टेस्ट बेसिस पे आ रही थी वो पाकिस्तान की तरफ वो प्रोजेक्टाइल होकर कैसे एंगल टेढ़ा हो गया, पाकिस्तान में कैसे गिर गई है। लेकिन अब ये तो ठीक था कि हाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मान लिया चलो ये हमारी गलती थी कि हमारा एक टेक्निकल ग्लिच आ गया था। लेकिन पाकिस्तान तो कुछ ज़्यादा ही आक्रामक हो गया। वो कहने लगा कि नहीं, हमें बताओ आपकी मिसाइल की टेस्टिंग कैसे रेगुलर बेसिस पे होती है, आपकी इंजीनियरिंग में क्या प्रॉब्लम है ऐसी, और ये जो आपकी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बैठेगी इसमें हमें पूरा आधा पार्टिसिपेशन चाहिए। हम दोनों सर गवर्नमेंट मिलके एक साथ इस पे जांच बैठाएंगे कि क्या ऐसी प्रॉब्लम आ गई थी। तो इतना हम लोग सर पे नहीं चढ़ाने वाले पाकिस्तान को, ये तो सबको पता है, पूरी दुनिया को पता चलने वाला है। तुम कितना भी कुछ कह लो, प्रोटेस्ट करके कर भी क्या लोगे, वैसे भी आ गई तो आ गई, वो कोई जानबूझ के थोड़े ना फेंकी गई थी। और वैसे ही मिसाइल ने भी सोचा होगा वैसे भी एक ना एक दिन कभी युद्ध होगा, मुझे जाना ही है, तो अभी ही ना क्यों ना टहल के आ जाया जाए, इससे अच्छा क्या होगा। सो ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन मिसाइल के बारे में जो कि मिसफायर होकर पाकिस्तान के एयर स्पेस के अंदर एंटर कर गई थी, और इसके आगे जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा। सो आपको वीडियो कैसी लगी वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।